नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल ज़िंदगी एक कविता पर। हम सबकी ज़िंदगी कविताओं से संबंधित होती है और कविताएं हम सबकी ज़िंदगी से संबंधित होती हैं। कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में हम सबकी ज़िंदगी कविताओं से जुड़ी हुई होती है। मैं अपने इस चैनल के माध्यम से ऐसी ही कविताओं को आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ। प्रसिद्ध कवियों और लेखकों की लिखी गई कविताएं जो आपको आपके जीवन के हर मोड़ पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेंगी। ऐसी कविताएं जो आपको आपके लक्ष्य की ओर निरंतर बढ़ते रहने के लिए प्रेरित करेंगी, जो आपको दुख के समय में धीरज प्रदान करेंगी तथा सुख के समय में आपका उत्साहवर्धन करेंगी। तो आइए शुरू करते हैं हमारी आज की कविता। मेरी आज की कविता का शीर्षक है माँ। यह कविता डॉक्टर सुनील जोगी द्वारा लिखी गई है कविता है। तो चलिए शुरू करते हैं। माँ। जब आँख खुली तो अम्मा की गोदी का एक सहारा था। उसका नन्हा सा आंचल मुझको भूमंडल से प्यारा था। उसके चेहरे की झलक देख चेहरा फूलों सा खिलता था। उसके स्तन की एक बूंद से मुझको जीवन मिलता था। हाथों से बालों को नोचा, पैरों से खूब प्रहार किया, फिर भी उस माँ ने पुचकारा, हमको जी भर के प्यार दिया। मैं उसका राजा बेटा था, वो आंखों का तारा कहती थी। मैं बनूं बुढ़ापे में उसका बस एक सहारा कहती थी। उंगली को पकड़ चलाया था, पढ़ने विद्यालय भेजा था। मेरी नादानी को भी निज अंतर में सदा सहेजा था। मेरे सारे प्रश्नों का वो फौरन जवाब बन जाती थी। मेरी राहों के कांटे चुन वो खुद गुलाब बन जाती थी। वो खुद गुलाब बन जाती थी। मैं बड़ा हुआ तो कॉलेज से एक रोग प्यार का ले आया। जिस दिल में माँ की मूरत थी वो रामकली को दे आया। शादी की पति से बाप बना, अपने रिश्तों में झूल गया। अब करवा चौथ मनाता हूँ, माँ की ममता को भूल गया। माँ की ममता को भूल गया। हम भूल गए उसकी ममता मेरे जीवन की थाती थी। हम भूल गए अपना जीवन, वो अमृत वाली छाती थी। वो अमृत वाली छाती थी। हम भूल गए वो खुद भूखी रहकर हमें खिलाती थी। हमको सूखा बिस्तर देकर खुद गीले में सो जाती थी। हम भूल गए उसने ही होठों को भाषा सिखलाई थी। मेरी नींदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी। हम भूल गए हर गलती पर उसने डांटा समझाया था। बच जाऊं बुरी नज़र से काला टीका सदा लगाया था। हम बड़े हुए तो ममता वाले सारे बंधन तोड़ आए। बंगले में कुत्ते पाल लिए, माँ को वृद्धाश्रम छोड़ आए। माँ को वृद्धाश्रम छोड़ आए। उसके सपनों का महल गिराकर कंकर कंकर बीन लिए। खुदगर्जी में उसके सुहाग के आभूषण तक छीन लिए। हम माँ को घर के बंटवारे की अभिलाषा तक ले आए। उसको पावन मंदिर से गाली की भाषा तक ले आए। माँ की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है। घर माँ अपमानित होती धरती की छाती फट जाती है। घर को पूरा जीवन देकर बेचारी माँ क्या पाती है। रूखा सूखा खा लेती है, पानी पीकर सो जाती है। जो माँ जैसी देवी घर के मंदिर में नहीं रख सकते हैं, वो लाखों पुण्य भले कर ले इंसान नहीं बन सकते हैं। इंसान नहीं बन सकते हैं। माँ जिसको भी जल दे दे वो पौधा संदल बन जाता है। माँ के चरणों को छूकर पानी गंगा जल बन जाता है। माँ के आंचल ने युगों युगों से भगवानों को पाला है। माँ के चरणों में जन्नत है, गिरजाघर और शिवाला है। हिमगिरी जैसी ऊंचाई है, सागर जैसी गहराई है। दुनिया में जितनी खुशबू है माँ के आंचल से आई है।
माँ कबीरा की साखी जैसी माँ तुलसी की चौपाई है। मीराबाई की पदावली खुसरो की अमर रुबाई है। माँ आंगन की तुलसी जैसी पावन बरगद की छाया है। माँ वेद ऋचाओं की गरिमा, माँ महाकाव्य की काया है। माँ मानसरोवर ममता का, माँ गोमुख की ऊंचाई है। माँ परिवारों का संगम है, माँ रिश्तों की गहराई है। माँ हरी दूब है धरती की, माँ केसर वाली क्यारी है। माँ की उपमा केवल माँ है, माँ हर घर की फुलवारी है, माँ हर घर की फुलवारी है। सातों सुर नर्तन करते जब कोई माँ लोरी गाती है। माँ जिस रोटी को छू लेती है वो प्रसाद बन जाती है। माँ हंसती है तो धरती का जर्रा जर्रा मुस्काता है। देखो तो दूर क्षितिज अंबर धरती को शीश झुकाता है। माना मेरे घर की दीवारों में चंदा की मूरत है, पर मेरे मन के मंदिर में बस केवल माँ की सूरत है। माँ सरस्वती लक्ष्मी दुर्गा अनुसुईया मरियम सीता है। माँ पावनता में रामचरित मानस है, भगवद गीता है। अम्मा तेरी हर बात मुझे वरदान से बढ़कर लगती है। हे माँ तेरी सूरत मुझको भगवान से बढ़कर लगती है। सारे तीर्थ के पुण्य जहाँ मैं उन चरणों में लेटा हूँ। जिनकी कोई संतान नहीं मैं उन माँओं का बेटा हूँ। हर घर में माँ की पूजा हो ऐसा संकल्प उठाता हूँ। हर घर में माँ की पूजा हो ऐसा संकल्प उठाता हूँ। मैं दुनिया की हर माँ के चरणों में ये शीश झुकाता हूँ। मैं दुनिया की हर माँ के चरणों में ये शीश झुकाता हूँ। तो दोस्तों, यह थी मेरी आज की पहली कविता। अगर आपको ये कविता पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि अगली कविता किस टॉपिक पे बनाऊं। धन्यवाद।